नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे वीरूफिक्स चैनल पर। दोस्तों, हम अपने चैनल पर सभी का स्वागत करते हैं। दोस्तों, हम घर के इलेक्ट्रॉनिक काम जो होते हैं, पंखा, कूलर, मिक्सी आदि का काम, रिपेयरिंग का काम करते हैं दोस्तों। और दोस्तों, नल की फिटिंग, एलईडी टीवी, एलसीडी टीवी, सीआरटी टीवी, मिक्सी, कूलर आदि का काम करते हैं दोस्तों। हिंदी भाषा में, आसान भाषा में सिखाते हैं, दिखाते हैं आपको। तो दोस्तों, आज का टॉपिक ये है कि हमारे यहाँ एक पंखा आया हुआ है जो आवाज़ कर रहा है। देखिए दोस्तों, किस प्रकार की आवाज़ कर रहा है ये। देखिए आवाज़ चैं की आवाज़ कर रहा है और ये जाम हो चुका है दोस्तों। इसकी आज हम रिपेयरिंग करेंगे और रिपेयरिंग कर आपको दिखाएंगे। अगर दोस्तों आपके यहाँ भी इस प्रकार का पंखा आवाज़ कर रहा हो तो आप हमें कमेंट करके बताएं, हम आपको कमेंट का तुरंत जवाब देंगे। दोस्तों चलिए तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इसको ओपन करते हैं और ओपन कर आपको इसको दिखाते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हमें ये कंडेंसर का जो स्क्रू यहाँ लगा हुआ है, कंडेंसर क्लैंप का, इस स्क्रू को हम खोल लेंगे। उसके बाद दोस्तों, ये वाले जो 3 स्क्रू लगे हैं जिसमें हमारे तार के कनेक्शन है, कंडेंसर के कनेक्शन है, उनको हम खोल लेंगे। खोलने के बाद दोस्तों, उसके बाद हम फैन को हटाएंगे। चलिए इसको खोल लेते हैं। खोलने के बाद दोस्तों, इस स्क्रू को भी हम खोल लेंगे। खोलने के बाद दोस्तों, इस फैन को हम खोलेंगे और खोलकर हम आपको दिखाते हैं कि इसमें प्रॉब्लम कहाँ पर क्या है। इसको खोलने के लिए दोस्तों, सबसे पहले हमें ये 3 स्क्रू खोलना पड़ेगा, जिससे कि ये हमारे ऊपर के जो कटोरे हैं, कवर हैं, इनको हम हटाएंगे। और ये देखिए दोस्तों, ये यहाँ पर ये तार किस प्रकार से दोस्तों चटके हुए हैं, नीचे अंदर कटे हुए हैं, दिखाई नहीं पड़ रहे आपको। ये देखिए, इन तारों को चेंज करेंगे या रिपेयरिंग करेंगे इसकी। और यहाँ से इस तारों को हम धीमे धीमे ऊपर डाल देंगे एक एक कर और ये तार यहाँ से हम निकाल लेंगे। सबसे पहले दोस्तों इन स्क्रू को खोल लेंगे। जल्दी जल्दी दोस्तों इन स्क्रू को खोल लेते हैं। खोलने के बाद दोस्तों, इस फैन के हम दोनों पल्लों को हटा लेंगे दोस्तों। ये देखिए, और दोस्तों इसको हटाने के बाद दोस्तों, हमें पल्ले को साथ कर खोलना है, क्योंकि अगर इसकी पीवीसी दोस्तों ख़राब हो गई होगी या जल गई होगी, हल्की हल्की हीट हो जाती है तो पीवीसी दोस्तों झड़ जाती है। इस कारण से इसको हमें आसानी से खोलना है, आराम से खोलना है। अगर इसकी पीवीसी दोस्तों झड़ जाएगी तो ये पंखा शॉर्ट हो जाएगा, और शॉर्ट हो गया दोस्तों तो इसकी हमें दोबारा से वाइंडिंग करवानी पड़ेगी। इसलिए दोस्तों इसको हमें आराम से खोलना पड़ेगा। चलिए दोस्तों, इसको खोल कर दिखाते हैं उसको आराम से। इसको दोस्तों यहाँ पर हमें कोई पेचकस लगाना है दोस्तों, स्क्रू ड्राइवर, और उससे दोनों तरफ लगाकर इसको धीमे धीमे दोस्तों उचका लेना है इसके पल्लों को। ये देखिए दोस्तों, एक महत्वपूर्ण जानकारी, यहाँ पर हमारे जो बॉडी के जो नट बोल्ट लगे हुए हैं दोस्तों, बोल्ट लगे हुए हैं, वहाँ पर हमें एक स्क्रैच मार लेना है दोनों पल्लों में मिलाकर, जिससे कि दोस्तों हमें इन पल्लों को कसने में कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। आमने सामने पे ये हमें चिन्ह बना लेना है पेचकस से, इस प्रकार से। तो दोस्तों इसी जगह पर हम इसको सेट कर देंगे। इसकी सेटिंग हमारी नहीं बिगड़ेगी और आराम से ये अच्छे प्रकार से सेट हो जाएगा। इसलिए दोस्तों, जो कंपनी से पंखे आते हैं उनकी सेटिंग बरकरार रहने के लिए दोस्तों, हम इस प्रकार से एक चिन्ह बना लें तो हमारी सेटिंग वही कंपनी की सेटिंग बराबर रहेगी। इसलिए दोस्तों हमें यहाँ पर ये लाइन बना लेनी है। चलिए दोस्तों, ज़्यादा न देर करते हुए इनको खोलकर हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये पंखा ओपन नहीं हो रहा है। इसमें हमें देखिए कितनी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है। इधर हमने छेनी लगाई, इधर पेचकस लगाया, इधर छेनी, इधर देखिए, इधर भी हमने ये पेचकस लगाया हुआ है। उसके बाद दोस्तों हमें धीमे धीमे इसको उचकाना है, तब ये जाके दोस्तों खुलेगा। ये देखिए, इस प्रकार से दोस्तों इसको हमें उचकाना है दोनों साइड से। तब देखिए ये खुला है ना दोस्तों, ये खुल नहीं रहा था दोस्तों। ये देखिए, इसमें 3 हमने पेचकस लगाए तब ये जाके खुला दोस्तों। और इसमें देखिए ये बेरिंग निकली हुई है, और ये देखिए दोस्तों बिल्कुल जाम है। देखिए, इसे घुमाने से पंखा घूम रहा है, लेकिन बेरिंग दोस्तों ये नहीं घूम रही है। देखिए, ये बेरिंग नहीं घूम रही है, पंखा घूम रहा है। ये देखिए, बेरिंग घुमाने से दोस्तों ये बेरिंग आपको आवाज़ सुनाई पड़ रही। देखिए, ये देखिए,
ये बेयरिंग ख़राब हो चुकी है दोस्तों। और हम इसकी पीछे की बेयरिंग भी देखेंगे दोस्तों। ये ऊपर वाला पल्ला है, ये नीचे वाला पल्ला है, और इसमें देखिए दोस्तों, इसमें कोई वैसी कोई चीज़ नहीं है, डायरेक्ट ये पंच किया हुआ है। इसको बड़े सावधानी से खोलें, नहीं तो आपका पंखा टूटने का डर है। और ये देखिए दोस्तों, ये पीवीसी भी हल्की हल्की जल रही है, ये डली है पीवीसी, ये पीवीसी जल रही है। अगर ये पीवीसी निकल जाएगी दोस्तों तो पंखा हमारा ख़राब हो जाएगा। देखिए इसमें कितनी जंग लगी हुई है, इसको मैंने कितने हाथ से निकाला, ये देखिए स्क्रैच। चलिए दोस्तों, इसका हम ये पीछे वाला भी हिस्सा खोलेंगे। इसमें दोस्तों कूलर नहीं लगा सकते, कूलर लगाने से ये टूट सकता है, इसलिए आराम आराम से इसको खोलेंगे, हल्का हल्का हिसाब से कूलर लगाएंगे, हिसाब से कूलर लगा कर इसको खुचकाएंगे दोस्तों। इसमें हमें ये 150 mm का पुलर लगाना है दोस्तों, और इसको हमें आसानी से दोस्तों घुमाना है, क्योंकि अगर इसमें हम ज़्यादा ताकत दे देंगे दोस्तों तो ये हमारा कटोरा है, इस पल्लों पर भी दोस्तों ध्यान रखना है। अगर ये पल्ले टूट गए तो दोस्तों बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी, इसलिए हमें इसको आसानी से खोलना है, हल्का हल्का घुमाना है। हल्का हल्का हम घुमा रहे हैं इसको। अगर दोस्तों ये इसमें ज़्यादा ताकत लगा देंगे तो दोस्तों ये टूटने का डर है, क्योंकि दोस्तों हमें इसको आसानी से खोलना है दोस्तों। खोलकर आपको दिखाते हैं, ये देखिए पुलर लगा रखा है और ये टंग जगह है, क्योंकि यहाँ से टूटने का डर है दोस्तों, इसलिए इसको हम यहाँ पर गर्म करेंगे और गर्म करके दोस्तों खोलेंगे। ये देखिए दोस्तों, मैंने इस पल्ले को निकाल दिया। ये दोस्तों एल्युमिनियम का पल्ला है दोस्तों, आपको दिखाई पड़ रहा होगा। मैंने इसमें एक काम किया है, इसकी एक ट्रिक बता दें आपको। मैंने सबसे पहले ऊपर से यहाँ से ऑयल डाला दोस्तों, और थोड़ा थोड़ा ऑयल डालकर मैंने यहाँ पर जो हमने पुलर लगाया था तो उसको धीमे धीमे टाइट किया है, तो दोस्तों ये निकल आया। अगर हम डायरेक्ट पुलर को लगाकर दोस्तों और इसमें कसाव करते दोस्तों तो ये टूट जाता दोस्तों, बिल्कुल ही टूट जाता, 100% टूट जाता, इसकी सेटिंग ख़राब हो जाती, तो ये पंखा भी दोस्तों ख़राब हो जाता। इसलिए मैंने इसमें ऑयल डालकर दोस्तों आराम आराम से खोला है, तभी ये जाके खुला है दोस्तों। अगर इससे भी नहीं खुलता दोस्तों तो यहाँ पर हम इसको गर्म करते, टॉर्च से गर्म कर इसको खोलते दोस्तों, क्योंकि दोस्तों इसे खोलने का सिर्फ यही जुगाड़ है दोस्तों, और कोई भी इसमें ट्रिक नहीं है। अगर इसको ठोंकते तो दोस्तों ये पीवीसी हमारी झड़ जाती है। देखिए इसमें हमारी ज़रा सी भी पीवीसी नहीं जड़ी है। और दोस्तों ये बेयरिंग ऊपर वाला तो नीचे वाला बिल्कुल ख़राब, ऊपर वाला फिर भी सही है, लेकिन दोनों हम इसमें चेंज करेंगे, पुलर से ही बेयरिंग निकालेंगे दोस्तों। ये देखिए पूरा स्टेटर एकदम ओके है। अब इसका दोस्तों हम पुलर से ये बेयरिंग निकालते हैं। ये तो 6202 है, नीचे 6201 है। इसमें हम छोटा वाला पुलर लगाएंगे दोस्तों, इस प्रकार का ये देखिए छोटा वाला पुलर है, इसको हम लगाएंगे और इसको लगाकर दोस्तों इस बेयरिंग को हम निकालते हैं, लगाकर आपको निकाल कर दिखाते हैं। इसमें देखिए मैंने इस प्रकार का ये पुलर लगा लिया है, 75 mm का पुलर है, इसको मैंने लगा लिया है दोस्तों। और ये दूसरा वाला जो था हमारे पास, ये 150 mm का पुलर है, इसमें 75 mm का पुलर लगाएंगे दोस्तों, और इसमें हम इसको कसेंगे। और ये देखिए आराम से बेयरिंग ये हमारा निकल आएगा, क्योंकि दोस्तों इसमें निकालने का यही एक ऑप्शन है, इससे पीवीसी हमारी नहीं चढ़ेगी। और इसको हम कसते जाएंगे और ये हमारा पुलर दोस्तों बेयरिंग को निकाल लेगा बाहर। ये देखिए दोस्तों, ये हम इसको टाइट कर रहे हैं और ये देखिए दोस्तों ये बेयरिंग हमारा निकल आया है। ये देखिए दोस्तों ये बेयरिंग हमारा निकल चुका है। ये देखिए कितनी इसमें जंग लगी थी, इसमें मैंने ऑयल डाल लिया था पहले ही, और ये देखिए निकल आया है। इसी प्रकार से दोस्तों ये नीचे वाला भी बेयरिंग हम इसी प्रकार से निकालेंगे। इसमें अभी इसी पुलर का दोस्तों 75 mm का काम आएगा, इसको भी हम लगा लेंगे और लगाकर इसका बेयरिंग भी हम आपको निकाल कर दिखाएंगे। इसमें देखिए हमको इस प्रकार से ये पुलर लगाना है,
पुलर लगाने के बाद दोस्तों इसको हम टाइट कर देंगे। ये देखिए इसको हम टाइट कर रहे हैं और ये यहाँ पे बीच में जो शाफ्ट में सेंटर होता है वहाँ पर हमें ये पुलर लगाना है। ये देखिए दोस्तों, ये सेंटर पे मैंने पुलर लगा लिया है। ये देखिए इसको टाइट कर लेंगे हाथों से पहले। हाथों से टाइट करने के बाद दोस्तों उसके बाद हम इसमें 13 नंबर का 14 नंबर का पाना लगेगा, उसको लगाकर हम इसको टाइट करेंगे। तो देखिए दोस्तों, ये हमारा वायरिंग आराम से दोस्तों निकल आएगा। ये देखिए, इसको हम निकाल कर आपको दिखाते हैं। इसको हमें पकड़ना पड़ेगा दोस्तों, इसलिए मेरा हाथ आ रहा है इसमें आगे। इसको हम टाइट करेंगे तो ये दोस्तों आराम से दोस्तों निकल आए। देखिए जल्दी जल्दी हम इसको टाइट करके, और ये देखिए दोस्तों, ये बेयरिंग भी हमारा आसानी से दोस्तों निकल आया। ये देखिए, ये बेयरिंग हमारा निकल चुका है और ये इसमें स्प्रिंग डली हुई है। इसको भी हम साइड से कर देंगे क्योंकि इसमें ज़रूरी होता है इसको लगाना। और ये देखिए दोस्तों, इसमें भी कितनी जंग लग चुकी है और ये अच्छा, ये साफ्ट कटी नहीं है क्योंकि अभी ताज़ा पंखा जाम हुआ है, इसलिए इसमें साफ्ट नहीं कटी है। अगर ये हमारे कस्टमर चलाते रहते तो इसकी साफ्ट भी यहाँ से ये दोस्तों कट जाती। इस पर हम थोड़ा ऑयल डाल लेंगे और इस पर हम ऑयल को लगा देंगे, जिससे कि इसमें जो जंग लगी है वो दोस्तों हट जाएगी। ये देखिए, उसके बाद दोस्तों इसके कनेक्शन को हम ऊपर निकाल लेंगे और निकालने के बाद इसकी बेयरिंग निकलेगी तभी दोस्तों, नहीं तो हमारे कनेक्शन ये कट जाएंगे। इसलिए सबसे पहले हमें कनेक्शन को ऊपर करना है। ऊपर करने के बाद तब हम इसकी बेयरिंग निकालेंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, इसकी मैंने कनेक्शन ये खोल दिए हैं, ये आपको साफ साफ दिखाई पड़ रहे हैं। अब इनमें हम नए कनेक्शन करेंगे क्योंकि दोस्तों इसमें जो पुराना तार डला था वो दोस्तों इस प्रकार से जल गया था, क्योंकि आज इसमें ये दिक्कत आई है। कल इसमें ये तार वाली दिक्कत आती, कनेक्शन वाली दिक्कत आती है। ये तार देखिए कितने हार्ड हो गए, ये टूट चुके हैं, चटक गए हैं। इसमें हम नए तार डाल देंगे दोस्तों, और जिससे ये पंखा हमारा बिल्कुल सुरक्षित हो जाएगा और इसमें कोई भी करंट आने की संभावना नहीं है। इसलिए दोस्तों आप पहले ये काम कर देंगे तो आपको ये दोबारा पंखा नहीं खोलना पड़ेगा। चलिए दोस्तों, इसके कनेक्शन कर हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमने इसमें नए ये कनेक्शन कर दिए हैं। 3 तार का ही बनाया है दोस्तों। इसमें ये कॉमन वायर है और जो स्टार्टिंग रनिंग वाले दोनों वायर हैं इसमें, और इसमें कंडेंसर लगेगा। इसमें कंडेंसर लगाएंगे और इसमें देखिए दोस्तों मेन लीड बना दी है लाल तार की दोस्तों। अब इसमें हम दोस्तों नई बेयरिंग डालेंगे, एक 6201 और 6202 की ये बेयरिंग डालेंगे। चलिए दोस्तों, इसमें हम बेयरिंग डालकर आपको दिखाते हैं। सबसे पहले दोस्तों इसमें जो हमारी स्प्रिंग निकली थी उस स्प्रिंग को हम डालेंगे। ये स्प्रिंग हमने इसमें डाल ली है। उसके बाद ये बेयरिंग लगा लेंगे। बेयरिंग चाहे तो दोस्तों हम इसमें भी लगा सकते हैं, लेकिन इसमें ही लगाएंगे। चलिए दोस्तों, बेयरिंग लगाकर और हम डालकर आपको दिखाते हैं। और इसमें दोस्तों इस प्रकार से इसको रख लेंगे नीचे बेयरिंग लगाकर, और एक बेयरिंग दोस्तों हम ऊपर लगा लेंगे 6202 की। इस प्रकार से इसमें थोड़ा सा हम ऑयल लगा लेंगे जिससे कि ये बेयरिंग आसानी से सरक जाए। या थोड़ा सा हम इसमें ग्रीस लगा लेंगे। ये देखिए, थोड़ा सा हम इसमें ग्रीस लगा लेंगे दोस्तों। ग्रीस से क्या है, इसमें बेयरिंग परफेक्ट बैठेगी। यहाँ पर हम थोड़ा सा इसमें ग्रीस लगा लेंगे। ग्रीस लगाने से ये यहाँ पर सीट चिकनी हो जाएगी और इसमें बेयरिंग आसानी से चली जाएगी दोस्तों। ये देखिए, ये बेयरिंग देखिए आराम से बैठ गई है, कोई भी हमें दिक्कत नहीं देनी पड़ी। देखिए बैठ गई है। और ये भी दोस्तों नीचे वाली बेयरिंग भी दोस्तों बैठ जाएगी। सबसे पहले दोस्तों हम इसमें भी पल्ले में भी थोड़ा ग्रीस लगा लेंगे। यहाँ पर ये बेयरिंग बैठाने का दोस्तों अच्छा आइडिया है। ग्रीस लगाकर बैठा लेंगे तो आपको कभी भी परेशानी नहीं होगा। ये देखिए, इसमें हम ग्रीस लगाकर उस बेयरिंग को हम आसानी से दोस्तों बैठा लेंगे। ये देखिए, इसमें बेयरिंग थोड़ी सी तिरछी है, इसको सीधा करेंगे। ये देखिए सीधी हो गई है और इसको हम बैठा लेंगे। बैठाने के लिए थोड़ा सा हमें ऊपर से पुश करना पड़ेगा, क्योंकि
इस प्रकार से हम दबा देंगे तो ये दोस्तों बैठ जाएगी। चलिए दोस्तों, सीलिंग फैन को हम फिट कर आपको दिखाते हैं। इसको मैंने फिट कर लिया है और इसके दोस्तों ये 3 स्क्रू है, इसको हम टाइट कर देंगे। फिर इसमें दोस्तों हम न्यू कंडेंसर डालेंगे और न्यू कंडेंसर डालकर दोस्तों इसको आपको चलाकर भी दिखाएंगे। ये दोस्तों ये देखिए, इसको हम टाइट कर देते हैं, ये देखिए, और इसको घुमाकर देखना है, ये एकदम फ्री घूम रहा है दोस्तों, कोई भी इसमें दिक्कत नहीं है। अब इसमें हम दोस्तों न्यू कंडेंसर डालेंगे। इसमें ये देखिए पुराना कंडेंसर डाला था 2.25 का, अब हम इसमें 2.5 का कंडेंसर डालेंगे दोस्तों। ये 2.5 का कंडेंसर है, इसमें इसको डाल देंगे दोस्तों। डालने के बाद दोस्तों ये क्लैंप हम इसको टाइट कर देंगे, इसको इस प्रकार से लगाना है और ये दोस्तों टाइट हो जाएगा। और हम इसकी तार भी दोस्तों निकाल लेंगे। सबसे पहले दोस्तों इनके तार निकालेंगे, क्योंकि फिर निकालने में दिक्कत देंगे। थोड़ा सा इनको मैट लेंगे और ऊपर से इसको डालेंगे इस प्रकार से। और डालने के बाद दोस्तों ये देखिए नीचे थोड़ा सा इसको मोड़ लेंगे। मोड़ने से क्या है, ये तार हमारे जल्दी निकल आएंगे। ये देखिए हम आपको निकाल के दिखा रहे हैं, ये देखिए ये तार निकल आया हमारा नीचे। इसी प्रकार से हम सारे तार निकाल कर आपको दिखाएंगे। ये देखिए दोस्तों हमने इसको कस लिया है और कंडेंसर के कनेक्शन भी कर दिए हैं। इसमें देखिए कंडेंसर के कनेक्शन किस प्रकार से किए, और ये मैंने चेक करने के लिए एक तार लगा रखा है इसमें, और इसमें ये टॉप लगा हुआ है, इससे हम चेक करेंगे और चेक कर आपको दिखाएंगे इसको। चलिए दोस्तों इसको चेक करते हैं। चलिए रुक जाओ। ये देखिए दोस्तों अब इसको हम चालू करने जा रहे हैं। सबसे पहले इसको सीरीज पे चेक करेंगे। ये देखिए ये चल चुका है, अच्छा खासा चल रहा है। दोस्तों अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, शेयर करें। दोस्तों आपके सपोर्ट से ही वीरूफिक्स चैनल का सपोर्ट मिलता है, इसलिए दोस्तों आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि हमारे आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन दोस्तों आप तक पहुंच जाएगा। वीडियो को समाप्त करते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।